हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है एलईडी टीवी में अगर साउंड नहीं आ रही है तो आप उसको कैसे ही करें कि साउंड आ जाए। तो हमें सबसे पहले टीवी खोलना है। उसमें जो है सेटअप बॉक्स का जो है कि वो नहीं लगाना है प्लग, खाली हमें टीवी का प्लग लगाना है और जो है इसको यहाँ पे खोलना है। फिर यहाँ पे जो है खुल के ऐसा इंटरफेस आएगा इसका। भी यहाँ पे जो है हमें सेटिंग में जाना है। सेटिंग का ऑप्शन ये देखिए, सबसे साइड में लेफ़्ट साइड में सेटिंग ऑप्शन आ रहा है। इसकी जो है उसमें हमें दिखेगा डायनेमिक, स्टैंडर्ड और टीवी स्पीकर। तो यहाँ पे टीवी स्पीकर पे आएंगे तो यहाँ पे जो है अभी मेरा साउंड आउटपुट है, मतलब हमें आवाज़ आ रही है। और ऑप्टिकल में जो है आवाज़ नहीं आती है। तो हमें ये देखना है कि टीवी स्पीकर साउंड आउटपुट है कि नहीं। अगर ये है तो आपका सेटिंग सही है, आपकी आवाज़ मतलब आएगी। अगर आवाज़ नहीं आ रही तो ये आप यहाँ पे आके जो है टीवी स्पीकर साउंड आउटपुट जो है आप इसको सेलेक्ट कर लें तो ये आ जाएगी आवाज़। और यहाँ पे आपका स्टैंडर्ड है साउंड मोड, तो हम इसको स्टैंडर्ड ही रहने देंगे। यहाँ पे डायनेमिक, यहाँ पे स्क्रीन का वो फ़िल्टर टाइप का होता है डायनेमिक, जो भी आपको रखना हो वैसे में डायनेमिक जो है ऑटोमेटिक रहता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।